हेलो एवरीवन, सस्टेनेबल रूरल टूरिज्म वीडियो लेसन 10th। द कंटेंट फॉर द कोर्स वुड बी रूरल टूरिज्म मैनेजमेंट, रोल ऑफ प्रोजेक्ट मैनेजर, सस्टेनेबल ट्रांसपोर्ट इन द कंट्री साइड, इम्पैक्ट ऑफ रूरल टूरिज्म एंड सस्टेनेबल रूरल टूरिज्म। दिस कोर्स वुड इंक्लूड 20 video lessons. Now, the content for the course and the session 10th would be Introduction to Sustainable Rural Tourism, Classification of Sustainable Rural Tourism Development, that would be Ecological Sustainability, Social Sustainability, Third, Cultural Sustainability, and the fourth one is Economical Sustainability. Now, Principle of Sustainable Rural Tourism we will also read out in this session 10th. Introduction to Sustainable Rural Tourism, which consists Sustainable Rural Tourism meaning and definition, classification of Sustainable Rural Tourism development, and the principle of Sustainable Rural Tourism. So let's begin with the meaning and definition of Sustainable Rural Tourism. If we are talking about sustainable tourism, it minimizes environmental damage, manage resource diversity, renewability and productivity over time, and also help in seeks to mitigate the inevitable negative effect of tourism on local, regional and global level. Thus, sustainable tourism should also maintain a high level of tourist satisfaction and ensure a meaningful experience to the tourist, raising their awareness about sustainability and promoting sustainable tourism practices. The new version of sustainable rural tourism states that sustainability should be sought in all the landscape, whether urban or rural, in traditional resort or eco camp. Community acceptance, engagement and benefits are critical, and the unuseness of place is protected to fullest extent feasible. Now let's come to the classification of sustainable rural tourism development. If we are talking about sustainable rural tourism development, they are broadly classified into four categories, which are such as ecological sustainability, social sustainability, third, cultural sustainability, and the fourth one is economic sustainability. Now, come to the point as sustainable rural tourism development and their classification. Sustainable rural tourism development can be broadly classified into four categories, in which the first one is ecological sustainability. It consists of human action that maintain the capacity of ecosystem to produce the range of goods and services upon which all the life are dependent. We can also say that it is defined as the maintenance and restoration of a composition, structure and process of ecosystem, including the diversity of plant and animal communities and productive capacity of ecological. For example, like life below water, avoiding the use of plastic bag to keep the ocean clean. Another is life on land, planting trees to help the protect the environment. Third one is responsible consumption and production, recycling items such as paper, plastic bags, glass and aluminium. Now the second one is social sustainability. It refers to ability of community, whether local or national, to absorb input such as extra people for short and long period of time, and to continue functioning either without the creation of social disharmony, because these input, or by adopting its function and relationship so that this harmony create can be affiliated. It also means by identifying and managing
Business impact both positive and negative on people. The quality of a company relationship and engagement with its stakeholder is critical. For example, include improving the quality of our lives, reducing inequality, cultural sustainability, and helping people make better choices about their health, education, as well as work. If we come to the third point, which is cultural sustainability, it refers to the ability to retain and adopt element of their culture which distinguishes them from their other people. It also relates to the sustainable development or sustainability has to be do with the maintaining cultural beliefs, cultural practices, heritage conservation, culture as its own entity, and the question of whether or not any given culture will exist in the future. For example, if we are talking about sustainability as a cultural, it ensures the future generation can enjoy and learn from the world traditions. This is especially important in globalized world where people are increasingly coming to contact with the culture that are different from their own entity. Now, the last and the fourth one is economical sustainability. It refers to economic development that relate long-term plans and policies into achieving financial well-being and economic stability at the national and household level. It also refers to practice designed to create the long-term economic development of a company or a nation while also managing the environmental, social, cultural aspect of all its activity. It is also about balancing economic growth and generating profit with the impact on environment as well as on the people. Now, let us give an example that devising less wasteful system, that is innovating ways to reduce land use and make supply chain more efficient, cuts down on the resource need to be produce a good and bring it to the market. Now, let's come to our next one, which is principle of sustainable tourism. If we are talking about principles of sustainable tourism, there are a lot of principles of sustainable tourism, like tourism development must be designed, planned, and managed to respect the maximum capacity or limit of environment in order to give much importance to long-term planning for the judicious use of natural and human resource for the future. The conservation and use of natural, social, and cultural resources is essential to achieve sustainable use of redevelopment. Tourism planning and development must be integrated into local region, national level sustainable development strategies as well. Planner and policy maker must take into the capacity of land, resource and socio-cultural factor while planning for tourism development. Tourism industry should sincerely use the local product for the benefit of local economy. Tourism revenue should overshadow the economic base of an area for which environmental cost and benefit should be assessed. Local community members should be given pivotal role in decision-making process, planning, and implementation as well. Local communities must act as a custodian of tourism resource as well as touristic facilities. As an objective of equality and equity social justice, indigenous people, women, and minority groups should be empowered economically and socially to take part in tourism development as well. All efforts should be directed towards the fair, equitable distribution of benefit of tourism. The cultural value, social system, economic system, and the way of life, local environment, as well as political setup should be preserved and respected.
All the partners of tourism should be sensitized to respect all the sustainable form of tourism. Effort for continuous staff training, awareness, marketing, publicity, empowerment, etc. should be given up without having any prejudice for the benefit of host communities or the stakeholders. Research should be encouraged at all level of tourism development and operation in order to find the solution. Helping each other and extending cooperation to tackle the negative consequence of tourism should be the motto of all the individual organizations involved in tourism business. Promoting energy saving measures through renewable ways should be adopted for increasing the efficiency. Reducing consumption of highly quality drinking water supplied from rainwater, grey water must be practiced. Reducing domestic consumption with water management system is the best way to save water and save energy used for pumping and supplying water as well. Selecting the use of renewable material must be done to help reduce the waste and save the natural resources. Making the use and design of land for a long-term development must be figured in the destination planning document. Preserving the cultural heritage must be the objective. Alleviating poverty and malnutrition should be taken seriously. Reducing the consumption of fossil fuel can curb the greenhouse emission. Taking steps for preservation of existing engagement spaces for biodiversity must be welcomed. पर्यटन मंत्रालय के मुताबिक ग्रामीण मंत्रालय एक ऐसी प्रकार है जहां गांवों में जाकर गांव के लोगों और ग्रामीण संस्कृति को समझने के लिए वहां निवास किया जाता है। ग्रामीण पर्यटन के जरिए लोगों को रोजगार दिया गया है और ये एक ऐसा कार्यालय है जिसका मुख्य उद्देश्य वातावरण की सुरक्षा करना भी है। पिछले कुछ सालों से ग्रामीण पर्यटन के जरिए गांव में रहने वाले लोगों की उन्नति और उनके विकास के लिए काफी निवेश भी दिया गया है। और जहां ग्रामीण विकास की बात हो वहां खेतीबाड़ी का मुद्दा ना उठे ये तो संभव नहीं है। हम सब जानते हैं कि भारत की अर्थव्यवस्था में खेतीबाड़ी का बहुत महत्वपूर्ण योगदान है। भारत की फसलें जहां सारे विश्व में सबसे उचित और प्रशंसनीय मानी जाती थी वहीं आज भारत की फसलों में कीटनाशकों और रसायनों का उपयोग अंधाधुंध बढ़ता चला जा रहा है जिससे हमारा अनाज जहर बनकर रह गया है। क्यों दोष देते हो सरकारों को कि फसलों का दाम कम कर दिया है? क्यों दोष देते हो सरकारों को कि फसलों का दाम कम कर दिया है? तुमने भी तो रसायनों का प्रयोग कर मिट्टी की उर्वरता को खत्म कर दिया है, मिट्टी की उर्वरता को खत्म कर दिया है। जो फल सब्जियां मनुष्यता का गहना मानी जाती थी आज वही सब्जियां जहर बनकर रह गई हैं, जिससे कैंसर जैसी बीमारियों को बढ़ावा मिल रहा है। इससे केवल वर्तमान जनसंख्या ही नहीं बल्कि हमारे आने वाली पीढ़ी भी इन बीमारियों का शिकार बन सकती है। कम से कम जमीन में ज्यादा से ज्यादा उत्पादन करने के लालच में रसायनों का प्रयोग और भी ज्यादा बढ़ा दिया गया है और लालच के इसी दौर में गांवों के कुछ किसान मनुष्यता के लिए मसीहा बनकर सामने आए हैं जिन्होंने जैविक खेती को बढ़ावा दिया है। वे ये मान चुके हैं कि इससे मिट्टी की उर्वरता को भी बढ़ावा मिलता है और यही नहीं किसानों की आमदन भी बढ़ती नजर आई है। आइए आज मिलते हैं हम ऐसी ही कुछ शख्सियतों से। ये है लुधियाना के पखवाल गांव में रहने वाली रुपिंदर कौर जी और लुधियाना के सुधार गांव से गुरप्रताप सिंह जी। नमस्कार दोस्तों, आज हम पहुँचे हैं जिला लुधियाना के गाँव पखवाल में जहाँ पर ग्रामीण महिला रुपिंदर कौर ने ऑर्गेनिक खेती कर एक मिसाल बन गई है। आज के युवकों को लगता है कि किसानी एक मुनाफे का सौदा नहीं है
पर रुपिंदर कौर ने जैविक खेती कर और अपने फार्म कुलराज नेचुरल फार्म को एग्रो टूरिज्म फार्म में बदल कर इसको एक बिजनेस का रूप दे दिया है। आज से कुछ वर्ष पहले हम ये सोच भी नहीं सकते थे कि किसानी को टूरिज्म के साथ भी जोड़ा जा सकता है। आइए जानते हैं इनसे इस सफर के बारे में। मैम, सबसे पहले तो हमें आप ये बताइए कि पंजाब में जहाँ अंधाधुंध रसायनों का प्रयोग किया जा रहा है, तो आपने कैसे सोचा कि ऑर्गेनिक खेती की जाए? पहले तो मैडम आपका स्वागत है दोनों का हमारे फार्म पे आप आए। सबसे पहले पंजाब में जहर ही जहर है, एक तो सारे तो देखा कि इससे कुछ हम निकल सकते हैं तो कुछ ना कुछ खेती में ही काम किया जा सकता है, क्योंकि पानी मिट्टी सब हमारा प्रदूषित हो चुका है। बिल्कुल, इसको संभालने के लिए फिर हमने ये काम नेचुरल फार्मिंग का स्टार्ट किया। हमने यहाँ पर घूमकर देखा कि यहाँ सेब के पेड़ हैं। तो सेब तो एक पहाड़ी इलाकों का फल माना जाता है, तो आपने पंजाब जैसे क्षेत्र में इस फसल को उगाने का कैसे सोचा? हाँ जी, जब हम किसी को कोई काम करने लगते हैं तो एक अलग रास्ता चुनना पड़ता है, तो सेब पंजाब में पहले नहीं थे, तो हमने सोचा कि अगर ये वैरायटी एक बनाई गई है मैदानी इलाकों के लिए तो क्यों ना ट्राई की जाए। और इसका सबसे ज्यादा लाभ ये है कि इसकी जो फसल आती है वो जून के महीने में आती है, और उस टाइम हिमाचल का फ्रूट आ नहीं रहा होता सेब, तो इसलिए हमने इसको कहा भी यही लगाते हैं। तो आप ये अपनी फसलों का मंडीकरण कहाँ करती हैं और कैसे करती हैं? हाँ जी, मंडीकरण के लिए हमने पहले कस्टमर, ये जैसे हम कस्टमर के डोर टू डोर भी पहले तो ट्राई किया, फिर ट्रायल बेसिस पर ऑनलाइन, फिर ग्रुप्स में हमने ऐड दी अपनी, तो इस तरह हमने अपने ग्रुप बना लिए और ऑनलाइन भी सेल करते हैं, तो फार्म पे भी लोग आके हमारे खुद अब अपने आप ही आके चीज ले जाते हैं। तो कोई सोशल मीडिया ऐप है जहां पर आप अपना सामान बेचती हैं? अभी तक नहीं है, पर हम इस फार्म को फार्म टूरिज्म की तरह यूज करने लगे हैं, क्योंकि यहां पे जब कस्टमर आते हैं तो डायरेक्ट जो चीज वो देखते हैं खेतों में उगी हुई, तो हमारे कस्टमर भी ज्यादा बढ़ते हैं और उनको भी प्योरिटी मिलती है कि हाँ हर चीज प्योर होती है उनके लिए। तो इसीलिए आपने सोचा कि इस फार्म को आप एक एग्रो टूरिज्म फार्म में तब्दील करें, क्योंकि इसके एक तो बेनिफिट ये है कि चलो फसल तो हो रही है, एक साइड बिजनेस भी है, लोग यहाँ पे आते हैं वो उसका भी हमें चार्जेस मिलता है, और दूसरा जो स्टोर हमारा ग्रोसरी स्टोर यहाँ बनाना है हमने अभी वो यहीं से सेल हो जाए चीजें, वो एक अलग बेनिफिट है कि अगर मंडी लेके जाते हैं तो वहाँ रेट कम होता है, एक ले जाने का खर्चा बच गया हमारा, दूसरा जो एक्टिविटी हम करवाते हैं यहाँ पे फार्म टूरिज्म में उसके भी हमें एक व्यवसायिक रूप में इनकम होती है, तो ये एक बहुत ही अच्छा आमदन का साधन भी बन गया। हाँ जी, हाँ जी, बिल्कुल। तो मैम आप यहाँ पर कौन कौन सी एक्टिविटीज कराते हैं? हाँ जी, जैसे यहाँ बच्चे आते हैं तो उनके लिए एक्टिविटीज होती हैं, जैसे झूले पे उनको करवाते हैं, और दूसरा बच्चों के लिए प्लांट्स वगैरह लगाने के लिए प्लांटेशन करते हैं, वो बच्चे उनको सीखते हैं कि कैसे पौधा लगाया जाता है, कैसे सीड लगाया जाता है, उनके लिए अलग पोर्शन हम रखते हैं। बिल्कुल, आजकल के बच्चों को तो पता ही नहीं है ये कौन सी फसल है, पेड़ पौधे कैसे लगाए जाते हैं, घुड़सवारी है उनके लिए रखते हैं। मैम हम देख रहे हैं, मैम इनका आप क्या करते हैं? ये यहाँ जब आते हैं उनके लिए जो हम खाना वगैरह बनाते हैं उनके लिए सारे ये पुराना ही तरीका लगाते हैं, जैसे ये चक्की है, तो जैसे पुराने जमाने में हमें अनाज पीसते थे, तो बच्चे देखते हैं, उनको पहले शहरों में नहीं पता होता कि कैसे अनाज पीसा जाता है, तो यहाँ फार्म पे आके वो खुद सारी चीज देखते हैं। बिल्कुल मैम, मुझे तो ये पूरा नेचुरल एनवायरनमेंट देख के ऐसा लग रहा है कि अगर हम टूरिज्म की बात करें तो ये आज की जनरेशन की अगर बात करें तो ये फोटो शूट के लिए बहुत अच्छा स्पॉट मान, बिल्कुल बच्चे बहुत ही खुश होते हैं मेरे को ऐसा। हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी मैडम। मैम लोग यहाँ पर एग्रो टूरिज्म को कैसे देखते हैं, क्या वो यहाँ आना पसंद करते हैं कि नहीं? हाँ जी मैडम, जैसे अब शहरों से बच्चे आते हैं उनको इतना खुला माहौल देखते हैं तो अच्छा ही लगेगा ना बैठ के यहाँ पे, ठीक है, और शहरों में जैसे होटल में जाएंगे वहाँ तो सब कुछ महंगा है, यहाँ पे एक आम इंसान भी आ सकता है, क्योंकि यहाँ का खर्चा जो है हम देते हैं उनको, फूड भी प्योर देते हैं और वो भी एक वाजिब दाम पे। बिल्कुल, जो आपके प्रोडक्ट हैं वो आप यहीं पर सर्व भी करते हैं, पिकनिक भी हो जाती है उनका, और अगर होटल में जाएंगे वही चार्जेस बहुत ज्यादा हो जाते हैं, और नेचुरल चीजें देखते हैं, बच्चे को बहुत नॉलेज मिलती है कि कैसे चीज उगती है, वो तो प्लेट में थोड़ी उनको पता लगेगा कि कहाँ से आया हमारा खाना, तो जब फार्म पे आते हैं तो पता लगता है कि हमारा फूड कहाँ से आ रहा है।
बिल्कुल मैम। तो मैम जो एग्रो टूरिज्म है, क्या आपको लगता है वो ग्रामीण क्षेत्र में रोजगार पैदा कर सकता है? हाँ जी मैम। कैसे मैम? जैसे हमारे पास यहाँ गांव से ही लेडीज भी काम पे आती हैं और उनको भी रोजगार एक बहुत नजदीक मिल जाता है, उनको शहर नहीं जाना पड़ता। गांव का में से उठ के हमारे एक फार्म पे आना इतने ही टाइम लगता है। और कई आदमी जैसे होते हैं, जैसे हमारे हॉर्स रखे हैं, जानवर रखे हैं, उनको भी संभालते हैं, इसी तरह उनको रोजगार मिल जाता है। तो मैम जब आप यहाँ पर खाना बनाती हैं तो उसके लिए भी आपको लेबर लगती है, तो वो भी शायद यही गाँव से ही आती है? गाँव से ही आते हैं, जो भी ट्रेडिशनल खाना है तो वही बनाते हैं। तो मैम जो एग्रो टूरिज्म है उसे लोकल कम्युनिटी को क्या क्या लाभ मिल सकते? लोकल जो हमारे सारे सभ्याचार खत्म हो रहे हैं, दोबारा हम लेके आ रहे हैं उनको अपने फार्म के ऊपर। जैसे पहले था ये चूल्हे का काम खत्म कर दिया, एक सीधा आग पे बनाते हैं और स्लो कुक कर रहे हैं, वो सब कुकर वगैरह ऐसे उसने ले ली जगह। लेकिन हम फिर दोबारा वो पुराना स्टाइल लेके आ रहे हैं कि आराम से जो स्लो कुक होता है उसमें सारे उसके फूड वैल्यू वैसे ही बनी रहती है, वो बच्चे भी देखते हैं कि हाँ वही सब कुछ है। जी मैम। मैम जैसे कि हम ये देख रहे हैं, ये आपने बैठने के लिए पराली से बनाया है, तो आप अपने खेतों के जो उत्पादन है आप अपने खेतों में ही यूज कर रहे हैं? हाँ जी, जैसे पराली लोग जला देते हैं, हम इसको एज देखो बना के रखा हुआ है इसको, तो एक पराली का अच्छा यूज है ये। जी मैम। मैम आप अपने एग्रो टूरिज्म फार्म को और आगे क्या कैसे बढ़ा सकती है, आपने क्या क्या सोचा है इसके बारे में? हाँ जी, अभी तो हमने दिन के टाइम जैसे एक दिन फिक्स किया हुआ, जैसे संडे वाले दिन छुट्टी होती है तो लोग आते हैं, पर हम आगे सोच रहे हैं कि जैसे ही काम बढ़ता है तो लोग हमें चाह रहे हैं कि हमारे यहाँ नाइट स्टे भी हो। जी मैम। दूर से आते हैं या किसी और राज्य से आते हैं तो उनके रहने का प्रबंध भी हो सकता है, तो इसलिए भी सोच रहे हैं कि आगे की उनके नाइट स्टे के लिए भी हम थोड़ा सा रूम्स वगैरह अरेंज करें। मैं तो हमने तरीके से हमने यहाँ पर देखा है कि आप ट्रेनिंग भी देते हैं लोगों को स्किल डेवलपमेंट की, कि कैसे आप खेती को आगे बढ़ा सकते हैं, खेती में जो भी स्किल्स होती हैं आप क्या वो भी प्रोवाइड करते हैं? हाँ जी करते हैं। जैसे बच्चे आते हैं उनको पहले तो सीड वगैरह लगाना सिखाते हैं, फिर जो हमारे यहाँ पैदा होती है खेतों में चीज, उसकी चीज मतलब प्रोडक्ट बनवाते हैं हमसे कि देखो जैसे हम ये चक्की से आटा कैसे बनता है, सिर्फ सीधा अनाज बेचने की जगह हम उसका एक प्रोडक्ट बना दिया आटा और दलिया। जी मैम। उनको पैकिंग करके हम फिर सेल करते हैं और वो भी मतलब उनको भी पता लगता है कि कैसे हमारा भोजन जहाँ बन रहा है। जी मैम। तो मैम आप अपने इस एग्रो टूरिज्म को आगे क्या कैसे देख रही हैं? क्या आपको लगता है कि एग्रो टूरिज्म भविष्य में एक अच्छा बिजनेस बनकर आ सकता है किसानी में? हाँ जी मैडम, ये तो देखो हर इंसान ने भोजन तो खाना ही खाना है, दूसरा उसको एक नेचुरल एनवायरनमेंट में मिले तो इससे बड़ा और कोई सोने पे सुहागा ही। तो ये एक आने वाले के टाइम में एक बहुत बड़ा बिजनेस बनने वाला है, तो इसीलिए हम इस राह पे तुरे हैं कि चलो ये बिजनेस आगे बढ़े। और जो बच्चे बाहर जा रहे हैं जहाँ नौकरी के लिए नहीं मिल रही, वो हमारे यहाँ टूरिज्म को देख के यहीं पे ही कई बार नौकरी मिल जाती है, ऐसे अपने खेतों पे ही काम करे बच्चे, हमसे ही देख के अपने खेतों को वो अडॉप्ट कर लें। जी मैम। मैम एक तो आपका फार्म ऑर्गेनिक फार्म है, ऊपर से आपने इसे एग्रो टूरिज्म फार्म में तब्दील भी कर लिया है, तो यकीनन यहाँ पर रोजगार भी मिल रहा है, लोगों को अच्छा खाना भी मिल रहा है, आपकी अपनी सेहत भी ठीक बेहतर हो रही है, तो ये एक मिसाल है शायद आपका फार्म जो लोगों को अच्छा सोचने में मजबूर कर रहा है, उनको वापस गाँव की तरफ लेकर आ रहा है। हाँ तो मैम आपका बहुत बहुत धन्यवाद, आपने हमें इतना टाइम दिया। पारंपरिक खेती करने के साथ साथ किसान अब आधुनिक खेती भी करने लगे हैं। आधुनिक खेती के माध्यम से आमदन कमाने के लिए सरकार नए नए प्रयोग कर रही है। पॉली हाउस एक ऐसी खेती है जिसमें मुनाफा कमाया जा सकता है और इसी के माध्यम से फलों फूलों और सब्जियों की ऑर्गेनिक खेती करने वाले सुधार गांव के किसान गुड प्रताप सिंह आज के समय में लाखों रुपया कमा रहे हैं। और केवल यही नहीं, इन्होंने अपने फार्म को एग्रो फार्म का रूप भी देना शुरू कर दिया है। आइए जानते हैं इनसे इस सफर के बारे में। सर, पॉली हाउस में खेती करने के लिए हमें एक ट्रेनिंग की जरूरत तो पड़ती है, क्योंकि इसे ऑपरेट करना, कैसे चलाना है, क्या क्या कंडीशंस चाहिए, तो इसकी ट्रेनिंग तो सबको चाहिए, तो आपने इसकी ट्रेनिंग कहाँ से ली? मैंने इसकी ट्रेनिंग ली थी करतारपुर में है, इनका इंडो इजराइल सेंटर है, वो सेंटर ऑफ एक्सीलेंस के नाम से बना हुआ है,
वो भारत सरकार ने बनाया है और पंजाब सरकार की मदद के साथ। तो सर हमने आपका खेत देखा है, तो आप एग्रो टूरिज्म की तरफ भी बढ़ रहे हैं, तो आपने कैसे सोचा कि आप एक फूलों के फार्म को एग्रो टूरिज्म फार्म बना सकते हैं? नहीं, आजकल एक्चुअली ये भी एक नीड है। आफ्टर कोविड हमने देखा कि कोविड के दिनों में जैसे शहरों का हाल हो गया था, लोग छोटे छोटे घरों में या अपने फ्लैट्स में ही फंस के रह गए थे दो साल साल के लिए, तो वहाँ पे बीमारियाँ भी बहुत बढ़ गई हैं अब शहरों में। तो अब वो भी चाहते हैं कि हमारे बच्चों को एक्सप्लोर हो के फार्म कैसे होते हैं। जैसे शहरों वाले बच्चों को तो पता ही नहीं है कि कणक कहाँ से होती है, उनको तो लगता है कि सारा कुछ मॉल से मिल जाता है। इसलिए मुझे लगता है कि ये आजकल के अगली जनरेशन के लिए फार्मिंग इज मोर उनको पता चले कि खेती कैसे होती है, ताकि उनको इंटरेस्ट हो इनकलकेट और वो अपना काम आगे वो सोच सके। अगला जो भविष्य है वो एग्रो टूरिज्म ही बनेगा। हाँ जी सर, मुझे यही लगता है कि जैसे हम अपने स्कूल में पढ़ते हैं कि रूट्स क्या होती है ना, स्टेम क्या होती है और एक फ्लावर कैसे ग्रो करता है, तो मुझे लगता है अगर हमने इस चीज को अपने बच्चों को सिखाना है तो रादर देन हम बुकिश लैंग्वेज के अगर उनको प्रैक्टिकली यहाँ पर विजिट करवाए तो आई थिंक इट्स अ बेटर वे टू लर्न। आज हमें यहाँ पर आके बहुत ही अच्छा लग रहा है। एक होता है कि सब्जियां होती हैं, फल है, फूल है और इनकी एक नेचुरल जो फ्रेग्रेंस है वो बहुत ही हमें इंसिस्ट करती है कि हम भी ऐसे फील्ड में एंटर हों। थैंक यू सो मच सर, थैंक यू सो मच। अनुभव से संतुष्टि आती है, पर्यटन से क्रांति आती है, कम पैसों में भी आनंद आता है जो भारत घूमने आता है। पर्यटन के नए नए स्थल बनाए जा रहे हैं, हम भारतीय सारे विश्व में छाए जा रहे हैं, सारे विश्व में छाए जा रहे हैं। थैंक यू फॉर वॉचिंग अ स्मॉल एफर्ट बाय आर कॉलेज GHG खालसा कॉलेज ऑफ एजुकेशन गुरुसर सुधार रिगार्डिंग रूरल टूरिज्म। It was really an appreciable effort by government and local community for the upliftment of sustainable tourism. A mediocre teacher explains. A good teacher demonstrates. And a great teacher inspires. A journey which began over 100 years ago. This is the story of Guru Har Gobind Sahib Khalsa College, also known as the Wonder in rural hinterland.